इको अंकार सतनाम करता पुरख निर्भाव निर्वैर अकाल मूर्त अजूनी सैभं गुर प्रसाद ज्ञान त्याग निष्कर्म न जान सार न जान तेरी सब देव का सतगुर नानक जिन कल राखी मेरी ज्ञान त्याग निष्कर्म न जान नाहन निर्मल करनी साध संगत का अंचल लाओ बिखम नदी जाए तरनी से संयोग करो मेरे प्यारे जित रसना हर नाम उचारे से संयोग करो मेरे प्यारे जित रसना हर नाम उचारे सतनाम वाहे गुरु जी सोरठ महला नौवां जो नर दुख में दुख नहीं मानै सुख स्नेह अर भय नहीं जाकै कंचन माटी मन रहाओ नह निंदिया नह उस्तत जाकर लोभ मोह अवे माना हख सोग ते रहै न्यारो नाहे माने अपमाना आसा मनसा सगल त्यागै जगते रहै निरासा काम क्रोध जिह परसै नाहन ते घट ब्रह्म निवासा गुर कृपा जिह नर कौ कीनी ते एह जो सपछानी नानक लीन भयो गोबिंद स्यों ज्यों पानी संग पानी वाहिगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की पावन हजूरी में सजी हुई अठभागी साध संगत सतगुरु जी ने अपार बख्शिश की है इस अपार घड़ी सत्संग की सानू प्राप्त हुई है सोरठ राग दे विच नौवें पातशाह श्री गुरु तेग बहादुर जी का पावन शब्द असी सरवण किया है ये शब्द अज इस अस्थान को सानू हुक्मनामा प्राप्त होया इस शब्द के सतगुरु जी ने पूर्ण पुरख दियां निशानियां दसियां हैं गुरु का जो मिशन है वह इंसान पूर्ण बना है इंसान तो है ही है दूजिया जूना नालों श्रेष्ठ है पर इंसान वह जहा बना है जिहो जहा रब है क्योंकि उसकी अंश है उसकी अंश होने करके इंसान भी वह जहा ही होना चाहिए है इस वास्ते सतगुरु जी ने जो मार्गदर्शन किया है सानू इस अवस्था के जो पूर्ण पुरख की अवस्था है जो लक्षण हैं उसके वो महाराज ने पवित्र बाणी में सानू दर्शाए गुरु घर जां गुरु की जो मत है ये चार गल्लां दे उत्ते जोर दिता जाता इस दे विच पहला संगत है दूजा सेवा है तीजा सिमरन है
चौथा पंगत है। जिवें कोई भी मकान जां दीवारां दे सिर ते खड़ा हुंदा है, उस दी छत जिहड़ी है ਉਹ ਚਾਰੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਕਾਇਮ ਹੋਣ ਤਾਂ ਹੀ ਕਾਇਮ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜੋ ਗੁਰਮਤਿ ਦਾ ਮਹਿਲ ਉਸਾਰਿਆ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ, ਇਸ ਦੀਆਂ ਵੀ ਇਹ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰਾਂ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਖਤਰਾ ਹੈ ਉਸ ਪਾਸਿਓਂ ਛੱਤ ਦੇ ਗਿਰਨ ਦਾ। ਔਰ ਇਹ ਤਿੰਨੇ ਹੀ ਕਾਇਮ, ਚਾਰੇ ਹੀ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ। ਚਾਰੇ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਨ ਹਰ ਕੁਛ ਸਿੱਖ ਲਈ, ਇਹ ਕਰਨਾ ਚਾਰੇ ਅਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਪਹਿਲਾ ਸੰਗਤ ਜ਼ਰੂਰ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੰਮ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਪਰ ਸੰਗਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਅਰਦਾਸ ਸਦਾ ਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਬਲ ਬਖਸ਼ੋ, ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਇਸ ਯੋਗ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀਏ ਔਰ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਣ ਦੇ ਯੋਗ ਹੋਈਏ, ਫਿਰ ਬੈਠ ਕੇ ਕੁਝ ਸੁਣ ਸਕੀਏ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੁਝ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਆਈਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਤਸੰਗੀ ਜੋ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸਤਸੰਗੀ ਸਤਸੰਗ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਗੁਰੂ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ਦਾ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਕਿ ਹੁਣ ਤੂੰ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰ। ਉਸਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਭਾਵਨਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਛ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵਾਰੀ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂ। ਹੁਣ ਘਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਘਰ ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਘਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਹੈ। ਇਹ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸੇਵਾ, ਜਿਸ ਸੇਵਾ ਦੇ ਯੋਗ ਦਾ ਸਾਡਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਬਸ ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਭਾਵਨਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਸਿਮਰਨ ਹੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਵਨਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਭਾਵਨ ਬਾਣੀ 'ਚ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ ਕਰਾਂ, ਅੰਦਰ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੰਗਤ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਹੀ, ਫਿਰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਮਨ ਮੁੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਚੌਥੀ ਗੱਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੰਗਤ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪੰਗਤ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂਦੇ, ਲੰਗਰ ਪਹਿਲਾਂ ਛਕੋ, ਜਾਂ ਲੰਗਰ ਦੀ ਜੇ ਲੰਗਰ ਹੈ ਤਾਂ ਸੰਗਤ ਪਹੁੰਚ ਜੁੜ ਜਾਏਗੀ, ਜੇ ਲੰਗਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਜੇ ਫਿਰ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਜੁੜਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਇੱਕ ਆਮ ਸਾਡੇ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਗੱਲ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਤਸੰਗੀ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਉਸਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਭਾਵਨਾ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹਾਂ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਰੂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਕੱਢਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂ। ਇਸ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਸਿੱਖ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹ ਘਰੋਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜੇ ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੀ ਦੇਖ ਲਿਆਉਣਾ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਸੰਗਤ ਵਾਸਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪ ਹੱਥੀਂ ਆਪਣੀ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਆਉਣਾ ਔਰ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਛਕਾਉਣਾ ਔਰ ਆਪ ਵੀ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਕਰਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਛਕਣਾ, ਇਹ ਚੌਥੀ ਦੀਵਾਰ ਹੈ। ਚਾਰੇ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹਨ, ਚਾਰੇ ਹੀ ਕਾਇਮ ਰਹਿਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਜਿਸ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੀਆਂ ਇਹ ਚਾਰੇ ਦੀਵਾਰਾਂ ਕਾਇਮ ਹਨ, ਸਤਸੰਗੀ ਵੀ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਵੀ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਗਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਪੰਗਤ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਛਕਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਨਿਮਰਤਾ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਇਕੱਲੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਹੈ, ਕੋਈ ਅਮੀਰ ਹੈ,
कोई बच्चा है, कोई जवान है, कोई सियानी उम्र का है, उन्हें सारे दे बैठना ये निमता की निशानी है, मेहनत की हिस्से दे नाल। सो ये जो चारे ही गल्लां दे उत्ते पैरा दिंदा है उहदियां अगे जीवन दे विच की तब्दीली की आउंदी है। जिहड़ा चार काम करदा है उसका जीवन किहो जिहा बन जांदा है, वो महाराज ने अज दे हुकमनामे विच सानूं दस्सिया है। सुरज महला नवा, जो नाल दुख मैं दुख नहीं माना है, सुख स्नेह और पै नहीं जागै कंचन माटी माना है रहा, उसकी अवस्था अजिही बन जाती है कि दुख ते सुख दोनों ही वाहिगुरु परमेश्वर की दात है। हुक्म लिख दुख सुख पाई ये भी उसके हुक्म के विच ही आउंदे हन, ये लिखे हुए हैं साडे वास्ते, कदों दुख आउणा है कदों सुख आउणा है, और दुख तो बाद सुख और सुख तो बाद दुख, ये चक्कर जिंदगी सदा ही चलता रहता है। खुशी तो बाद गमी और गमी तो बाद खुशी, ये इस तरह ये परमेश्वर की एक खेल है। इंसान इस दे विच रहिंदा है, हर एक चाहे कोई भी है, कोई ब्रह्म ज्ञानी भी है, उस दे ते भी अजिहा जीवन उसका जो है बढ़ जाता है। सो जिहड़ा चारे गल्लां दे उत्ते पहरा दे के गुरु की खुशी प्राप्त कर लैंदा है, उसनूं इह अहसास हुंदा है कि मेरा जीवन जिहड़ा है कि मैं हुण रब दी गुरु की रजा विच आ गया हां कि नहीं आ गया। जे दुख आउंदा है तां परमेश्वर दे हुकम की खेड मंदा है कि सच्चे पातशाह इह भी तेरे हुकम दे विच आया। जे सुख आउंदा है तां वी, जां इंज कह दईए कि दुख विच अरदास करदा है सच्चे पातशाह इह औखा समां जिहड़ा है तूं आप ही इस दे विचों दी मैनूं लंघाउणा है। औखे ना औखा समां सदा रहिंदा है, ना सदा ही सौखा समां रहिंदा है, ना सदा खुशी रहिंदी है, ना ही सदा गमी रहिंदी है, ना सदा अमीरी रहिंदी है, ना ही सदा गरीबी रहिंदी है। ये तब्दीली एक परमेश्वर का नियम है। हुण जब औखा समा आता है, गरीबी का समा आता है, तो उस वेले परमेश्वर के चरणों में अरदास करनी सच्चे पातशाह कि यह जो समा आया है मैनू इन्नी ताकत बख्श, मेरे अंदर इन्ना बल पैदा कर, मेरा मन खोले। जिवें जिवें अरदास करता है तिवें तिवें गुरु उसका मन तकड़ा करी जाता है, तो उसका उस दुख का सामना करने योग गुरु उसमें बना दिता है, समा लग जाता है। ये सारे वास्ते ही है। फिर दूसरी गल, जो दा दुख मैं दुख नहीं माने, सुख स्नेह और पै नहीं जाके टेंशन माटी माने, जिसका सुख ना स्नेह नहीं है, ये नहीं हर वे महाराज मैनू सुख दे दिओ, मेरे बच्चों को सुख दे दिओ, मैनू आ भी दे दिओ, आ भी दे दिओ, हर वेले यही मंगा रहनी है हर वेले जीवन दे विच। करना कुछ नहीं, सेवा थोड़ी, मंगन बहुता बड़ी गल है। करना कुछ नहीं है पर मंगा बहुतियां बड़ियां रह गई। सो मारे कहते कि सुख नाल रब दे प्यारियां दा सुख नाल स्नेह नहीं हुंदा, सुख ही रहे सदा है, क्यों सुख सदा रहना ही नहीं है। देखो कितने तक चलते मालक मन दसम पातशाह हन, आनंदपुरी के मालक हैं, कितने माछीवाड़े का जंगल है। ये तो महाराज ने आप सब कुछ दिखा दिता है, सारे कौतक अपने जीवन दिखाते हैं, ये दोनों ही समय आ सकते। बंदे बहादुर ने पंजाब के राज स्थापित कर दिता है, पर एक समा वो आया है जब दिल्ली में उसको कष्ट दे के शहीद किया जा रहा है। ये दोवें समय सामने हूँ, इन दोवां अवस्थां दे विच जे सुरती है सम रहनी है तो औखा काम है, पर महाराज पूर्ण पुरख बनाना चाहते हैं, जिन्हों ब्रह्म ज्ञानी महाराज ने कहा, जिन्हों संत कहा है, गुरमुख कहा है,
मन के देखिए पहचान है कि उसका सुरना स्नेह नहीं है, भय नहीं जग है, उसके अंदर भय भी कोई नहीं है, डर भी कोई नहीं है। क्यों नहीं है डर उसके अंदर? क्योंकि उसमें सुख ने जान का डर नहीं है। डर उदो पैदा होता है जो सू एक खतरा होता है कि यह सुख मेरा अंदर चले जाता है, आ चीज मेरे हाथ में चली ना जा रही। उदो भय भय पैदा भय तो फिर अगर दुख पैदा होता है। कंचन माकी मन है जिसकी सुरती अजि बन बन गई है कि वो सामने सोना हो मिट्टी हो बराबर समझता है। पाप लोभ नहीं उसके अंदर रह गया किसी किस्म का कीमती चीजा वास्ते कि आ भी मैंने मिल जाए आ भी मिल जाए रहा नहीं दिद्या ने उस जाकर लोग ना ही तो वह किसी की निंदा करता है ना ही किसी की निंदा सुनता है। इस तरह ही उसति पाप खुशामद करनी ना तो अपनी खुशामद करवा है लोगों के कोलों कि लोग मेरी वग्याई कर ना ही वह किसी की खुशामद करता है। जे खुशामद करता है तो केवल गुरु की करता है क्योंकि उसके वास्ते सब ही गुरु है। लोभ मोह अमन अंदर उसके ना लोभ है ना मोह है ना अहंकार है उसकी उसकी उची हो जाती है। हक सुनते रह निहारो ना ही मान अपमान। खुशी आ गई चाहे सोग आ गया कमी आ गई उसकी सुरती न्यारी है। भाव कि यह नहीं है कि जे खुशी आ गई तो ज्यादा खुशी मनानी शुरू कर दी जिमें आप करते हाँ कई कुछ करते हैं सामने ही है सागे सारा जो कुछ करते हैं तो जे कि कमी का समा आ गया तो उदो कमी वाद सो अपने आप की सुध नहीं है तो फिर ये दोनों अवस्था जीडिया दोनों ही हद तो बारियां जड़िया हैं ये जीवन में खत्म कर दिया इंसान के रब के प्यारे जोड़े हैं वो खुशी है कमी के सम अवस्था रख। भाई गुरमुख ने पूछा सी गुरु अर्जन देव पातशाह महाराज ब्रह्म ज्ञानी की अष्टपदी जी सोनी साहब तरीकी है अजि अवस्था वाले किसी को सिख दर्शन करा दे उन्होंने फिर दर्शन कराए से भाई बिहारी जी जिसकी अवस्था अजि सी कि पुत्र का विह है संखेप दलीर साके सारिया तैयारियां कीतिया ते नार नार एक तप्पड़ गंढ रहे हैं बोरियां जिदा होंगे खाली बोरियां गंढ गंढ के तप्पड़ बिछाने बाद दरियां दुरियां का काम तो बाद तप्पड़ ही बिछाते संता दे तप्पड़ बना रहा है। भाई गुरमुख गया देखा एक पासे विआह दीआं खुशियां ते भाई भिखारी जिहड़े हन ये तप्पड़ गंढ रहे विआह होया रात दे नाल गया सारिया खुशियां मनाईया सब कुछ किया। अगले दिन पिंड दे विच डाकुआं ने हमला कर दिता और लुटना शुरू किया। उसका पुत्र भी नौजवान सी जे नौजवानों के नाल को भी बाहर निकलाया डाकुआं का मुकाबला आया उसके पुत्र की उस दिन मौत हुई और सारा कुछ जो कुछ मौत के बाद हों सारा कुछ भाई भिखारी ने किया जी बार संगत सोग करने वास्ते आए उन्होंने थले उ तप्पड़ विछा दिता। भाई गुरमुख ने देखा कह लगे भाई भिखारी जी तुम जे तो हम पता सी कि यह बच्चे की मौत हो जानी है विह तो मारण तो तुम विह ही ना करते ये सारा कुछ ना करते। कहते नहीं ये दोवें ही गल्लां होनियां सी ये दोनों ही गल्लां होनियां सी विआह भी होना सी ते नाल उसकी मौत भी होनी सी सानू इस गल का ज्ञान सी असीं इस करके दोनों पासे तैयार इहनूं कहिंदे हन हरख ते सोग तों न्यारा रहना। नाहे मान अपमान कोई सत्कार देवे कोई आण के निरादर करे
उन्होंने कोई असर नहीं है। महात्मा बुद्ध के जीवन के साखी आती है कि महात्मा बुद्ध ने किसी ने आके बहुत ही बैठ के गाला दिखाया। अब गाला शब्द वर्तने हैं बुरा भला क्या है, महात्मा जी चुप कीते रहे, कुछ नहीं बोले। जदों वो चले गया तो उन्होंने चेला आनंद कह लगा, महात्मा जी इन्ना कुछ उन्हें बुरा ताे वास्ते बोलते ही नहीं। महात्मा बुद्ध ने सिखा, देखो ये जो अजे महापुरुष हैं इन्होंने जीवन तो भी सानू बहुत सारिया सिक्ख्या मिली। केंद्र जे कोई सानू चीज़ देनी चाहे तो असी ना लीए तो कि रहेगी, जिहड़ा देना चाहता उसे कोई रहेगी ना। बहुत कमाल की गल है कि जे कोई सानू बुरा भला कह कि कुछ सानू देना चाहता है, साढ़े अंदर क्रोध पैदा करना चाहता है, तो जे असी वो लीए ही ना, उस सुनीए ही ना, तो की होगा वो उसे दे कोल ही रहेगा, तो क्रोध उसका ही नाश करेगा। इन महाराज ने बाणी इस तरह लिखा है कि जो कोई आकाश वालों तीर मारे तो तीर आकाश का कुछ नहीं बिगाड़ता है, वो तीर उसे ही आगे बढ़ता है। सो ये अवस्था बन जाती है कोई आदर करे निरादर करे रब दे प्यारे दोनों अवस्था समझ पेंदे हैं। आसा मनसा सरो त्यागा है जगते रहे दरस, आशावान आ भी मिल जे बहुत ख्वाहिशां साडियां दुनिया वल वेख के पैदा होंदियां कि इसके घर में आह चीज़ है तो मेरे को भी होनी चाहिए है, इसके बच्चों के कोल आह चीज़ है तो मेरे को भी होनी चाहिए है। सियाणियां दी कहावत है कि चादर वेख के पैर पसार। तुसीं जे देखा देखी करोगे ये आशावां तुहाडियां वधी जाणगियां तो औखे हो गए। रब दे प्यार वाले सेवा सिमरन करने वाले सत्संग करने वाले जिहड़े हैं वो अपनियां आशावां दे काबू पा लेंदे हैं, इन्हां नूं घटा लेंदे हैं। जिन्हां चीज़ां तो बिना सहता नहीं है उन तो मंग लेंदे हैं। और महाराज ने भगतां दे शब्द गुरु ग्रंथ साहिब दर्ज किए हैं जिन्हां दे विच मंगिया भी है, दालसी दा मंगो की ओह अमरा कुछ ही करे जित जीओ पनिया शादन ने कहा राज मोहन सा सीता लोग भैंस मनो लवे ताज प्रीति दे करके गई हम चंकी धन धरना दे पहुंचे। देखो जिहड़ी चीज़ां ये लोड़ा ये मंगिया, लेकिन जे इंसान कहे कि ये मैनू होर चाहिए है तो फिर कोई अंत नहीं है खाशां का। रब के प्यारे जो हैं वो इन खाशां नूं अपने कंट्रोल च कर लैंदे, जगते रहे निरासा। सुरती अपनी रख परमेश्वर के सिमरन जोड़ के रखते हैं। संसार जड़ा है संसार वाले पासे ध्यान नहीं कि मैं आ भी हो जाए। सुरती हर वे परमेश्वर के वाले पासे रही है। निराशा का मतलब यही कि निराश होकर पासे हो जाते हैं, निराशा का मतलब यह है ग्रिस्त रिंदियां हुए उदास रहना, जिमें कमल का फुल पानी के जरिंदे होया लेप है पानी तो। इस तरह ही रब के प्यारे जड़े हैं वह कमल के फुलवान ग्रिस्त रिंदा है अपनी सुरती उचा रखते हैं, कमल के फुलवान होर सिमरन वधा देते हैं घर के जो अजिहा समा आता है। काम क्रोध जे परसे ना हम तो घटो रंग निराशा, जिसके उत्ते काम क्रोध का भी असर नहीं है, भाव मन जड़ा है कंट्रोल विच है, काम दे उत्ते भी काबू है क्रोध दे उत्ते भी काबू है। सो मारे कहते उहदे हिरदे च परमेश्वर का वासा हुंदा है, ब्रह्म ज्ञानी उसनूं कहा है, पूर्ण पुरख उसनूं कहा है। सो ये निशानियां दसदी हैं कि दुख नूं दुख नहीं समझदा है, सुख नाल उहदा प्यार कोई नहीं है, सोना मिट्टी उसदे आदे बराबर हन, ना किसी की निंदा करदा सुनदा है, ना ही किसी की उस्तत करता है, ना किसी को सुनता है, ना उस दिन का लोभ है मोह है अभिमान है। खुशी गमी के सदा ही संभ वसता रखता है,
उस नूं कोई आदर करे नरादर करे कोई फर्क नहीं पैंदा है। खाशा ते उसने काबू कीता हुंदा है अते काम क्रोध दे उत्ते वी उसदा कंट्रोल हुंदा है। अजिहे इंसान दे हिरदे च हर वेले वाहिगुरू हाजर रहिंदा है। उस नूं ब्रह्म ज्ञानी आप परमेश्वर कहा है। गुरु कृपा दे नाको कीनी ते जोत पछाण, जिस दे उत्ते वाहिगुरू कृपा करदा है वह इस ज्योति नूं समझदा है। नानक लीन भयो गोबिंद सिंह जो पानी संग पा। अजिहे रब दे प्यार वाले रब दे विच इस तरह लीन हो जाते हैं जिवें पानी दे विच पानी मिल जाता है। पानी विच अजकल आप पानी है उसके होर पानी पा दी, उस पानी ने वखरा नहीं कर सकते जो आप पाया है। इस तरह रब के प्यारे रब न्याद ध्यान उसके ही लीन हो जाते हैं, भविख हो जाते हैं। जो चल मैं चल आए जाना ज्योति सिंह जो समान वाहिगुरु परमेश्वर के नाल अभेद हो जाते हैं। सो ये उच्ची अवस्था है जिड़ी जीवन मुक्त जीवद्या अवस्था प्राप्त होती है। मरण तो बाद गल गुरमत पहुंचिया गल् जो जीवद जी ही जीवन अपना बना है। सतगुरु जी कृपा कर ये साडा जो है निशाना है। गुरसिख ने अजिहा जीवन अपना बना है। कला यह नहीं है कि आप मतलब खा लिया पी लिया चलो पाठ कर लिया थोड़ा जहाँ गुरुद्वारे जाए, यह नहीं है। साडा जीवन का कोई निशाना होना चाहिए है। जिस बच्चे का निशाना कोई नहीं है बनेगा की? पहला बच्चा अपना कोई बच्चा छोटी उम्र के दसवीं जमात में पहला ही दसते हैं कि तेरी जीवन का निशाना की है कि इस लेख लिखो लेख लिखाते थे सर एम ऑफ लाइफ। वो एम ऑफ लाइफ का मतलब ये सी कि मैं करना की है, किसी ने डॉक्टर बनना, किसी ने वकील बनना है, किसी ने कुछ, किसी ने संत बनना है। जो जो निशाना है उसको पहला मिल लेना चाहिए है, फिर उस निशाने के उत्ते उस पास तुरना चाहिए है। उसके अगवाई साडे गुरु जी करते हैं, जीवन के हर पक्ष तो अगवाई गुरु महाराज करते हैं। सो आप सरवण कर रहे सी जैसे कि वार के लड़ीवार विचार बारह पौड़ियों के विचार आप पिछले सरवण कर चुके हैं। अज तेरहवीं पौड़ी की विचार सतगुरु जी कृपा कर आप सरवण करिए। श्लोक चितवंत चरण कमलन सास सास आराधना है। जेड़े हर वेले ही गुरु परमेश्वर के चरण कमलों जितते हैं सिमरते हैं। गुरु परमेश्वर परमेश्वर के चरण केड़े हैं? परमेश्वर देह नहीं है, शरीर नहीं है, उसके जेड़े गुण गुरु के चरण गुरु के उपदेश पावन बाणी गुरु के शब्द जोड़े हैं जेडे इन्हों सिमरते हैं बार बार अपने ध्यान में लिया हैं। सास सास आराधना हर श्वास भाव हर वेले ही परमेश्वर की याद में जुड़े रहते हैं। नह विसरंत नाम अजुत आते अपने जीवन के अजुत नाश रह जिस जरा नाश नहीं था वाहेगुरु परमेश्वर जो है जरा अविनाशी है उसनों भुलते नहीं हैं। नानक आस पूर्ण परमेश्वर है उन्होंने सारिया आसा वाहेगुरु पूरी कर दिता है। यदा मतलब है कि जेडे हर वेले परमेश्वर की याद जुड़े रहते हैं उन्होंने सारे कार्य वाहेगुरु आप सवारता है। जो जन तुमरी भगत करते जिनके कार्य सवार ये सिमरन का फर्क यह है। वाहेगुरु सीतड़ा मन में जाहे पलक न थीवे बहरा। मन जिसने मन दे विच वस गया वाहेगुरु सीतड़ा रहा सीता जाना दो कपड़े के दो टुकड़े हैं सी लीए तो वो पूर्ण बन जाता है, पाड़ता नहीं है सीन जी पी है उतों नहीं पाड़ता है। सो इस तरह ही जिन्होंने मन मजा है जिन्होंने मन में वाहेगुरु परमेश्वर गया जिन्होंने मन के नाल वाहेगुरु सीता गया भाव वाहेगुरु के नाल जिन्होंने मन जुड़ गए पलक ना थीवे बहरा अख अख झमकण जिन्ने समय वास्ते भी उस तो बिना नहीं रह सकते। जिन्हों के
मन जुड़ जाते हैं एक बड़ी परमेश्वर के नाल। नानक आसरी ने वाहे सदा पखंड सतन, सदा पखंड सतन तो सच्चा मालक वाहेगुरु जो है सदा उन्हों का ख्याल रखता है। जिहड़े वाहेगुरु का ख्याल रखते हैं, जिहड़े वाहेगुरु नूं याद करते रहते हैं, वाहेगुरु परमेश्वर उन्हों का हर वेले ही ख्याल रखता है, उन्हों की पालना करता है, उन्होंने रक्षा करता है। नानक आसरी ने वाहे उन्हों दारी आसा भी वह पूरी करता है। और आसावंती आस गुसाई गुरी है, आसावंती जिहड़ा जिहड़ा भी जीव गुरु परमेश्वर के दर के उत्ते आस रख के आता है, गुसाई धरती का मालक धरती के जीवन की पालना करता है, गुसाई जिहड़ा है वह उसकी आसा पूरी करता है। मिल गोबिंद मिल गोपाल गोबिंद नगा मंजूरी है, अजिहे वाहेगुरु परमेश्वर मिल के जिहड़ा है झूरना, जिहड़ा है चिंता चिंता झूरना है, सारे किस्म की चिंता मिट जाती है। कोई तरीका नहीं है, कोई दवाई नहीं है चिंता को दूर करने वाली। नींद दी गोलियां दे दो कि जो याद आ गई फिर उन्होंने याद होती है। सो चिंता जे खत्म हो सकती है तो केवल सिमरन के नाल हो सकती है, परमेश्वर की याद जुड़न के नाल हो सकती है। वाहे देहो दर्शमन चाओ दै जाहे विसूरी है, ये मेरे मालिका मेरे मन में चा पैदा होया है कि तुम मैनू दर्शन बख्शते रहो, ताकि मेरे सारे विसूरे सारिया चिंतावान जड़िया हैं झोड़े जड़े हैं वह दूर हो जाए। तो ये आप क्यों आते हैं गुरु के दर्शनों के वास्ते, जिन्हिया चिंतावान इंसान हैं हर एक हैं, कोई चिंता तो मौत कोई नहीं है। सो जदों आके गुरु के दर्शन करते हैं, गुरु के भजन सुनते हैं, तो कई बार देखो तुम आप बहुत ही दुखी हो कि चिंता के होइए, तो अपने कन्नी गुरु के शब्द की अजिही आवाज़ पेगी जी सानू चिंता तो मुक्त कर देगी। गुरु घर के बाद शब्द ही वह गाया जा रहा होगा ज विचार ही उसकी होगी, सामने आ गया साढ़े शब्द वो सानू हौसला दे रहे हैं। होए पवित्र शरीर चरणा धोई है, सच्चे पातशाह मेरे से कृपा करो, आप जी दे प्यारे चरणा धोई है, आप जी के प्यार की संगत बख्शो, उन्होंने चरणों की तोड़ बख्शिश करो, मैं निम्रता दे नाल आप दे प्यार की संगत करा ते मेरा शरीर भी पवित्र हो जाए। जिहड़ी जिस रस्ते तो दी संगत लंघ के आती है ना गुरु के दर के उत्ते गुरु के प्यार वाली संगत, वह रस्ते की जिहड़ी मिट्टी है पवित्र हो जाती है। वह जिहदे जिहदे भी शरीर ते पैंदी है अनेक दुख उसदे लह जांदे हैं। तुसीं देखिया होएगा कई वारी कि कई वारी बहुत सारे लोग अजिहे हैं समाप्ति का समा हो गया है, दास ने अखी वेख्या है, मेरा दोस्त सी अजकल कनेडा दे विच है, उसका बच्चा एको ही बच्चा सी, बड़ी देर बाद उसके घर विच होया, शरीर के उत्ते उसके उत्ते फिंसियां निकल आईयां, पानी उगना शुरू हो गया, बहुत मंदी हालत हो गई, बड़ा इलाज कराया रजिंदरा दे विच वी, किते भी ना कुछ भी ना बनिया, बड़े उदास हुए। डॉक्टर ने कहा कि साढ़े वस तो बारी गल हो गई है। दुख निवारण साहब के बड़े प्रेमी सके, दुख निवारण साहब गए मत्था टेकया, अपने बच्चे नाल लै गए मत्था टेकया, मत्था टेके जो बार परिक्रमा दे जा रहे थे सरोवर वाले पास में जा रहे चूड़ा लैन वास्ते, तो एक बजुर्ग उत्थे झाड़ू फेर रहा सी, वेखो खेड़ की है गुरु की, यह सच्ची घटना है। इतने साढ़े इतने ही वापरी पटियाले, उस बजुर्ग ने मास्टर जी ने हरजीत सिंह उन्हों का नाम है, उन्होंने आवाज मारी, मास्टर जी की गल सुना एक बच्चे को की गल हो गई है, जबकि अपने ध्यान से जा रहे सर, कहते जी ये बीमार है इस तरह का शरीर बहुत, असं रजिंदरा तो आए हाँ बड़ा इलाज किया ने, वो जिहड़ी झाड़ू दे नाल ने मिट्टी इकट्ठी की सी ना ਉਹੀ ਉਹਦੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੇ ਮਲ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਲੈ ਜਾਓ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਦੇ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਮਲ ਦਿਓ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਸੱਚੀ ਘਟਨਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਫਿਰ
ठीक हो गया बच्चा तिना चौं दिनों के विच ही कोई उसके शरीर के रोग नहीं रह गया। ये संतान संगतान के चरणों की धूरी संतान के चरण आप दरिया झाड़ते हैं ना अभी कहते सके कपड़े रंग जुड़ जा सके तेना मिट्टी पा जाए नहीं नहीं ये बड़े उदो मिटा है धूल जी है ये सब पौनी चाहिए अपने होए पवित्र शरीर चरना धुल गया पार ब्रह्म गुरदेव सदा हज गए सच्चे पातशाह जी मेहर करो मेरे उत्ते मैं मैनू अपनी हजूरी में सदा ही रखो अपने चरणों के नाल जुड़ के भुला चुका की कि वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु।